trying to move around and meet producers. And to take off from where Rohit sir said about his family, I've said, and it led me to his father. Okay. And that was Shetty uncle when he was picturizing a scene at Mehboob Studios for, if I'm not wrong, it was either Prakash Khera or Manmohan Desai, someone. They were the only two people who were making films. Yeah, so at that point of time when I went there and I saw him, I was completely, you know, scared of him. As everyone, I said, I didn't want to go in front of him. But strangely, when I went up to him and I said, sir, hello, I took my father's name, he smiled and he offered me a cup of chai. And that was huge for me, and I still remember that moment. He made me sit down and I said, I want to work. And he went on telling me a lot of things about how you can get work. So I said, how do I get work? Idhar aate raho, milte raho, sabko dekhte raho, kabhi na kabhi kaam milega. So for me, that was a very important moment in my life. And I mean, when you remember your father, obviously for me, it's a great thing that I met your dad. And when, you know what, मेरी फिल्म में जो कुत्ता है वो बहुत बड़ा इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है और वो तेरे को मुखड़े में लेके आना पड़ेगा. तो मैं बोला मुखड़े में कैसे लाऊं सर? बोला लेके आ, तू कुछ भी करके लेके आ, मैं हूज गोना राइट द सॉन्ग. सो ऐसा सर आपका मुखड़ा है, बड़ा मुखड़ा. बोला देख कैसे होते, उस जमाने में क्या होता ना कि अंग्रेज लोग और बर्मा शैल वहाँ ना वहाँ नहाने को देते नहीं स्विमिंग पूल में. अरे मैं मनमोजी गली में जाए और अमित एकदम ना घोड़ा गाड़ी लेके घुसने वाला है उसके अंदर. तो ऐसा ना बड़ा मुखड़ा सर, वॉट मर्द टांग क्या मारेगा मेरे दोस्त है ऊपर वाला. सो ही दैट वाज बिग क्लैप एंड दैट वाज माय मुखड़ा. एंड देन सुन भाई मोती, द डॉग्स नेम वाज मोती. सो दोस डेज इफ यू गॉट ऑल दिस कैरेक्टर्स इन द सॉन्ग इट रियली वर्क. एंड गेस व्हाट, द फिल्म बिकेम अ सुपर हिट आल्सो. दैट वाज द फर्स्ट बिग हिट फॉर देम. सो फॉर मी दोस मोमेंट्स आर ह्यूज. वन मोर थिंग, व्हेन यू से हाउ डू यू ग्रो अप इन द 80s, व्हेन यू टॉक अबाउट द वीडियोस एंड द वीसीआरस एंड एवरीथिंग, आई रिमेंबर शेट्टी अंकल से जब बात हो रही थी, सो ही सेड थोड़ा ना परसेप्शन चेंज करना चाहिए जिंदगी में, लगना चाहिए स्टाइल वाइज. तो आई सेड ओके, हाउ डू वी गो अबाउट इट? सर जब तुम रिकॉर्डिंग पर रहेगा लगना नहीं चाहिए हम, यू नो, चल के आया, बस से आया, ये इंडस्ट्री में सब नहीं चलता है. तो ऐसे मैं क्या करूँ, मेरे पास पैसा नहीं है. वी टॉकिंग ऑफ द 80s, राइट? सो आई रिमेम्बर कैचिंग अ ट्रेन टू बांद्रा स्टेशन एंड देन walking all the way near the McDonald's. Yeah. I remember was a man with Gazebo. We used to call it McDonald's. Because we used to go there. Why? Because Mr. Ramesh Behel used to have Chinese food there. So we used to stand outside. Ke kabhi kaam mil jaye, Panjam Dha ko chhod ke mujhe le lein. So we used to stand with the harmonium there. But there I remember catching a cab, because that was my first recording in Mehboob Studios. I took a cab and I said, bhai sahab, यहाँ से 5 मिनट तक है, लेकिन लगना चाहिए कि आदमी कंपोजर आया है वहाँ. तो बोला कोई बात नहीं साहब, हम आपके साथ हैं. एंड आई टुक अ कैब राइट एट द कॉर्नर नियर सलमान साहब हाउस. टुक अ कैब एंड द कैब वाला वाज गुड एंड ही केम आउट एंड ओपन द डोर. साहब कहाँ से आए हैं? दैट वाज ऑल डिस्टॉर्टिंग क्लैप. फॉर मी दिस इज द 80s एंड गॉड ब्लेस यू, यू आर टेकिंग मी बैक इन योर टाइम. गॉड ब्लेस यू. थैंक यू. सो नाउ यू वांट टू शेयर योर डन बाय माय सिस्टर इन लॉ अभिलाषा, who's really, really talented and a lot of a perfectionist. And she's gotten the gist of the writing and the flavor and the tone of the writing so well. And she's become a real partner in the way we've delivered the work. And she's here specially for this evening to see the launch. And I told her that when you get compliments for your work, you should be here to receive them in person. You should not hear them from me. So I'm very happy that she's been able to. Do you want me to answer that question? No, I just felt that I had to move on. Actually, entertainment journalism had stopped being satisfying in the age of digital journalism, where there's only, you know, you just follow trending stories, names that work, hashtags that work, and it was slightly getting less satisfying to do what I was doing at the time. And I thought that it was time to move to doing something more interesting. I've always wanted to influence people to tell good stories. And I felt that maybe in the days of viral content marketing, where content plays such a big role, I could make a difference by doing something else.
and something that engaged me in intellectually, actually, which film journalism was sadly not being able to. So that's the reason I say. Kind of Bombay that felt very familiar, and now you don't see around so yeah. much. And the hallmark of it was, you know, you're talking to the dhobi. First of all, your parents have left. Yeah. Locked up in the house, and the dhobi is babysitting you from the window. Yeah. And he himself is full of so much bunkers. Yeah, and I style. Know. And I was thinking, like, if you could talk about that a bit. Like, I always associate that street swag yeah. with Bombay, that yeah. language, and everybody is yeah. cool. You yeah. know? Yeah. Yeah. So could you So she's talking about a chapter called The Three Musketeers. Can you read just the first paragraph of that chapter? Okay. My three musketeers, Baban Kaka, Damu Kaka, and Jagan Kaka. I have lived it. I've lived it at the age of 16. I've gone through it with all the great Manmohan Desais and Prakash Bairath and of course Shetty sir. And what a memory I have. So when you took the name of Mithunda and I said Julie Julie, wo to hone hi magta, because that is a song which was, I was entering the 80s, 81, 82, and Mithunda suggested, teri awaz bahut achhi hai. I don't want anybody. I said, dada, main khali composer hun. Nahi, tu hi gaega. And by the way, Mithunda launched me as a singer. So in the 80s, Rohit sir, in the days of remixes, this is one song which is dangerously fantastic. हमको मेरी नहीं मांगता संग बाय मी हमको मेरी नहीं मांगता हमको लेली नहीं मांगता हमको सैंड्रा फ्रॉम पैंड्रा नहीं मांगता ए ए तो कौन मांगता ए जूली जूली जॉनी का दिल तुम पे आया जूली तेरे लिए चढ़ जाऊं सूली तू ही तो मेरी जान है जान है जान है जान है रे जूली जूली जॉनी का दिल तुम पे आया जूली तेरे लिए चढ़ जाऊं सूली तू ही तो मेरी जान है द गर्ल सेज हमको टोनी नहीं मांगता हमको पीटर नहीं मांगता हमको साइकिल वाला माइकल नहीं मांगता एंड आई कम से तो कौन मांगता उफ जॉनी जॉनी जूली का दिल तुम पे आया जॉनी तुमको ही माना मैंने अपना हनी तू ही तो मेरी जान है दैट्स हाउ इट एंड्स हियर मराठीतूनच बोलते आजचा हा पुस्तक प्रकाशनाचा सोहळा अतिशय उत्तमरित्या सादर झाला तुम्ही सगळ्यांनी एन्जॉय केला आणि तिने मला काहीतरी गा म्हणून सांगितलं पण ह्या सगळ्या सोहळ्यात बाकी काही गाण्यापेक्षा मी म्हटलं मी पसायदान गाते आणि आता सोनालीताईंनी ज्ञानेश्वरांची आठवण काढलेलीच आहे तर मी एक दोन श्लोक म्हणते आता विश्वात्मके देवे येणे वाक्यज्ञे तोषावे तोषोनी मज द्यावे पसाय दान हे जे खळांची व्यंकटी सांडो तया सत्कर्मे रती वाढो भूता परस्परे जडो मैत्र जीवाचे दुरितांचे तिमिर जाओ विश्व स्वधर्म सूर्ये पाहो जो जे वांछील तो तेला हो प्राणी जात थँक्स
पूजा जानी मैम आप बिग बिग कॉन्ग्रेचुलेशंस आज रोहित सर भी आए हैं आपको कॉन्ग्रेचुलेट करने कैसा फील हो रहा है थोड़ा बुक के गुड थिंग इज दैट अ लॉट ऑफ पीपल कैन रिलेट टू इट सो इट्स अ वे टू शेयर चाइल्डहुड मेमोरीज एंड आई होप द बुक मेक्स पीपल शेयर देयर childhoods and other stories with each other and makes people meet more each other which is the purpose of the book and I'm very glad that he's come he's not only come but he's not come as a celebrity guest he sat he heard all the stories he shared some of his own stories and I think it's very gracious and generous of him to be here okay Rohit sir kya kehna chahenge aap book ke baare mein Janvi and we go a long way. जैसे अभी आप सवाल कर रहे थे जानवी ने कई सवाल किया है मुझसे कई सालों तक एंड सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है जो बुक लिखी गई है इट्स लाइक यू नो एक अलग वर्ल्ड में आपको लेके जाती है और जो वर्ल्ड में आप जाते हो वो वर्ल्ड में आप जाने के बाद आपको एक सुकून मिलता है आपको खुशी होती है एंड साथ ही साथ यू रियलाइज़ कि ये वर्ल्ड रियल था कभी जिसमें आप जिए हो आपका बचपन गुजरा है एंड इट मेक्स यू थिंक यू नो जब मैंने ये बुक पढ़ी जब जानवी ने मुझे ये बुक दी कुछ दिनों पहले एंड इट मेक्स यू थिंक कि हम लोग वी हैव यू नो हम वी बीन एडवांस इन टेक्नोलॉजी एंड बहुत कुछ हो गया है बट कहीं ना कहीं वो एक सिंप्लिसिटी एक सादगी जो थी हमारे शहर की या हम सब में वो कहीं ना कहीं मिस हो रही है वो कहीं ना कहीं हम बहुत ज़्यादा सब भाग रहे हैं इंक्लूडिंग मी एंड बट जिंदगी तब भी चल रही थी जिंदगी आज भी चल रही है बट कहीं ना कहीं जो सिंप्लिसिटी थी वो ख़त्म होती जा रही है एंड हर चीज़ को कहीं ना कहीं हम ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड कर रहे हैं फॉर नो रीज़न यू नो कुछ चीज़ें जो पहले बहुत ही सिंपल और सीधे तरीके से जी जाती थी आज वही सारी चीज़ों को कॉम्प्लिकेट किया जा रहा है हमारा माहौल भी ऐसा हो रहा है कि हम यू नो कॉम्प्लिकेटेड हो जाती हैं चीज़ें सो जब व्हेन यू गो थ्रू दिस बुक एक कहीं ना कहीं पीस ऑफ माइंड मिलता है इट्स लाइक अ मेडिटेटिव थिंग यू आर डूइंग यू नो दो द बुक इज़ ऑन यू नो हर लाइफ एंड हर चाइल्डहुड बट इट्स लाइक यू फील हैप्पी वंस यू फिनिश द बुक और यू इवन इफ व्हेन यू फिनिश अ चैप्टर यू फील हैप्पी एंड यू रियलाइज कि या ऐसे तो थे हम लोग अब क्या हो गया हमें ओके रोहित आपको बहुत ही बुक पसंद है आपने ये भी कहा कि इस पे सीरीज भी बनना चाहिए नुक्कड़ करके और अगर जानवी मैम का ऐसा कैरेक्टर ऐसे कौन जो प्ले कर सकता है बॉलीवुड से अभी यार एक नाम लूंगा ना तो फिर दूसरी बुरा मान जाएंगी और किसी जिसका नाम लूंगा ना वो ऑफिस कल आ जाएगी तो बहुत टेंशन हो जाता है आजकल मैंने बोला ना बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो गया है सब जब भी कोई अब गोलमाल के बारे में पूछता है तो अब वो ड्यूटी लगती है कि मैं औरों के लिए बना रहा हूँ ऑडियंस के लिए बना रहा हूँ वो मेरा प्रोडक्ट नहीं रहा हाउस होल्ड ब्रांड बन गया आई हैव टू जस्ट मेक इट एवरी नाउ एंड देन एंड ब्रिंग इट टू देम एंड कहीं ना कहीं जैसे गोलमाल भी अगर आप देखें तो मैं जो कैरेक्टर्स की बात कर रहा हूँ मतलब वो सादगी वाली चीज़ है मतलब यू हैप्पी ऐसे ज़्यादा हर चीज़ में यू डोंट नीड टू क्वेश्चन एवरीथिंग यू डोंट नीड टू एनालाइज एवरीथिंग कभी कभी सिर्फ खुश रहना भी सेहत के लिए अच्छा होता है तो गोलमाल वही काम करती है अभी बहुत नेक्स्ट ईयर आएगी थैंक यू